सच में आपको आइसक्रीम इतना पसंद है कि आप लोगों ने एक दो नहीं बल्कि 100 से भी ज्यादा कमेंट कर दिया। ऐसा नहीं है कि आइसक्रीम मुझे नहीं पसंद है, मुझे भी पसंद है। इतना ज्यादा पसंद है कि मैं ठंड में भी आइसक्रीम को खा लेता हूँ। अगर आप भी ठंड में खाते हो तो यस बोलो। और आपको ये आइसक्रीम पसंद आ रहा है तो लाइक कर दो ना, क्योंकि आज ही मुझे इस वीडियो पे 1 के लाइक चाहिए। और आपका एक लाइक मिलके 1 के नहीं 1 लाख भी करा सकता है। तो आप सोचो आपका एक लाइक में कितना पावर है, मतलब कि आपके अंदर सुपर पावर है। तो अपने सुपर पावर का यूज मेरे वीडियो में अभी करो ना। अब नहीं बोलूंगा मैं आपको लाइक के बारे में, नहीं तो आप भी सोचोगे कहाँ से सीखते हो इतना लाइक मांगने का तरीका, है ना। चलो, इस आइसक्रीम को मुझे बनाने में मेहनत कम दिमाग ज्यादा लगाना पड़ा, क्योंकि मुझे आपको थोड़ा सा रियल जैसा भी दिखाना है। और एक आइसक्रीम मैंने बनाया है जो कि कौन आइसक्रीम है, आप चाहो तो चैनल पे जाके देख सकते हो। अब हमारा पेंटिंग कंप्लीट हो चुका है, मतलब कि आइसक्रीम बन चुका है। 3, 2, 1 ये देखो कैसा लग रहा है, कमेंट में बताओ ना जल्दी से, आपका वेट कर रहा हूँ मैं। और एक सवाल